स्टूडेंट्स लेट्स टॉक अबाउट द प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट। इसका मतलब ऐसे समझेंगे कि किसी भी कंपनी अगर बिजनेस करने के बाद कोई प्रॉफिट कमाता है, उस प्रॉफिट को डिविडेंड में डिस्ट्रीब्यूट ना करके अपना बिजनेस में ही री इन्वेस्ट कर देता है, इसको ही बोला जाता है प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट। फॉर एग्जाम्पल्स, ये कोई रिकमेंडेशंस नहीं होगा। जैसे कि एशियन पेंट्स ने मान लेते हैं कि इस 6 मंथ्स में या 1 साल के अंदर 5,000 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट अर्न किया, राइट। अब एशियन कंपनी चाहे तो ये प्रॉफिट अपना शेयर होल्डर्स में डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कर सकता है, लेकिन उन्होंने ऐसा ना करके ये 5,000 करोड़ को री इन्वेस्ट कर दिया अपना ही बिजनेस में, ताकि फ्यूचर में और ज्यादा प्रॉफिट अर्न कर पाए। तो डिविडेंड के रूप में इस प्रॉफिट को एंजॉय करने से अच्छा समझा इसको री इन्वेस्ट करना, वो भी अपना ही बिजनेस में। इसको ही बोला जाता है प्लॉइंग बैक ऑफ द प्रॉफिट। ये हम लोग देख सकते हैं जिस बिजनेस का फाइनेंशियल्स एंड बैलेंस शीट, जो बिजनेस मॉडल्स होता है, ये अगर बहुत ज्यादा स्ट्रांग होता है तो इस ढंग का जो कंपनीज होता है उनमें ही ये प्लॉइंग बैक ऑफ प्रॉफिट का जो हम लोग जो सिलसिला ये देख सकते हैं। थैंक यू।